इस जगह को किस नाम से यहाँ पे? यहाँ पे बोट पॉइंट कहते हैं। बोट पॉइंट। हेलो एवरीवन, दिस प्लेस इज़ नोन एज बोट पॉइंट। और ये एक ऐसी जगह है कि आप यहाँ पे शाम को आराम से आ सकते हैं, चिल कर सकते हैं, अपना गेड़ी मारिए। और नॉट सेफ प्लेस एट ऑल। और है क्या कि यहाँ पे जितनी आपको बोट्स दिख रही हैं, जो भी अभी आप ये वीडियो में देखेंगे, तो उसका अल्टीमेट एम ये है कि यहाँ पे बोट्स बनती हैं, मैन्युफैक्चर होती हैं। एंड ये बोट्स सारी जाती हैं रिहंद डैम में, एंड देन दे आर डूइंग फिशिंग। एंड ये फाइनली ये जो फिशिंग होती है ये फिर हावड़ा जाती है एंड ऑल बहुत सारी जगह पे। तो यही ये प्लेस है जो कि बहुत अनएक्सप्लोर्ड थी, लोगों को नहीं पता था, इसलिए मैंने ये कवर किया। बन के आई है गुजरात से, मेन इन इंडिया का बहुत बड़ा एग्जांपल है ये। आप देख सकते हैं किस लेवल पे मेड इन इंडिया वर्क कर रहा है, एकदम हर जगह पहुंच रही हैं चीज़ें। बोट कैसे बनती है, एक बार सबसे पहले इसका क्या मेथड है प्लीज़ एक बार बताइए। पहले इसमें चद्दर का फ्रेम बनता है, जैसे बना हुआ है वो फ्रेम बनने के बाद लकड़ी लगती है इस टाइप का। हाँ, ये फ्रेम बन गया। ठीक है, फिर का नाम है, लकड़ी का काम होता है। हाँ, फिर उसके बाद क्या बात करने के लिए तैयार हो। नहीं तो ये नीचे डामर लगाते हैं इसमें? नहीं, नीचे कोटिंग है, मसाला लगता है। ये कोटिंग लगती है इसमें नीचे यहाँ पे, किस चीज़ के लिए? कि पानी ना आए। हाँ, पानी में सूखती है, पानी में सूख जाता है ये चीज़। ये है बोट, बनती है बोट ऐसे। सबसे पहले ये जो भी है टेन जो कुछ भी हो, इससे पहले इसका फ्रेम बनाते हैं, नीचे ये पेंटिंग एंडिंग करता है कोई मटेरियल है इनका, जिससे कि मतलब पानी अंदर नहीं जाता। और फिर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद होता है लकड़ी का काम। लकड़ी का काम होने के बाद ये है सेकंड स्टेज। अब इसके बाद आते हैं फाइनल स्टेज। ये है ऑलमोस्ट फाइनल स्टेज। नाव ऑलमोस्ट बन ही गई है, धुआंधार मछली करने के लिए एकदम, मछली पकड़ने के लिए एकदम तैयार हो चुकी है ये नाव। यस, दिस प्लेस इज़ इन शक्तिनगर डिस्ट्रिक्ट सोनभद्र। इस प्लेस पे आप कभी भी जा सकते हैं, टाइम का कोई बाउंडेशन नहीं है। लोकेशन लिंक इज़ इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, यू कैन फॉलो इट। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर फ्यूचर में भी ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए।